थोड़ा पीछे आ गया यार, थोड़ा पीछे शरीफ ही स्मेल आ रही है, स्मेल आ रही है, स्मेल आती भी है। डीएसपी करतारपुर भी मौके के उत्ते पहुंचे ने। इस तो पहले एसपी गुरमीत सिंह मौके पर आए थे। थाना मकसूदा दी सीधियां तस्वीरां तुहानूं दिखा रहे हैं। तुहानूं दस दईए कि थाना तो देहात का है मगर शहरी इलाके से आता जिंदा थाना डिवीजन नंबर 1 की एसी का कंप्रेसर वगैरह फटिया हुआ है ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਰਟ ਸਰਕਟ ਦੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਅੰਦਰੋਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਰਟ ਸਰਕਟ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਹੋਇਆ ਜੋ ਸ਼ਾਰਟ ਸਰਕਟ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਵਾਇਰਿੰਗ ਟੱਚ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿੱਦਾਂ ਬਾਹਰ ਕੰਪਰੈਸਰ ਦਾ ਵਾਇਰਿੰਗ ਟੱਚ ਕਰਦੀ ਹੋਵੇ ਸਟੈਬਲਾਈਜ਼ਰ मेरे वीर जी ओ वीरे इन्ने किथे होना ये भाई उत्थे हो जाओ शहरी पुलिस है जिसे चलते हैं भाई पीछे हटो। शहरी पुलिस के एडीसीपी मौके पे पहुंचे ने। भाई धक्का ना मारो हां देखो भाई केड़ा तेरे भाई एक मिनट भाई यार तुम मान लो यार साडी बात मान लो यार यार धक्का मारी है ने मैं साडी मान ले कने मान ले ਅਸੀਂ ਆਏ ਨਹੀਂ कि रहने हो गया हो गया हो गया भाजी अंदर नु खोलियो हुन रुक जाओ भाजी। भाजी अगे साइड ते हो भाजी माने साइड ते हो जाओ भाजी। गुरमीत भाई माने साइड ते हो जाओ साइड बड़ी माने पीछे आ जाओ माने पीछे भाई
मैच नीचे नहीं आ रही कपिल भाजी माड़ा ये देखियो भाजी साइड हो जाओ ऐड करो पीछे फोटो पा मिनटू पा पीछे एक मिनट उधर जाओ पीछे आ जाओ साइड दी है साइड से पीछे वो देखन दोनों उधर लाइट वजन डी यार वो देख कोई नहीं मारन दे टॉपी लाइट चल रहा वो धक्का ना भाजी उधर जान दे उधर निकल उधर चले जाओ पिछे तो हो जाओ यार अगे ना जान दो इथे रहो इथे सर कैमरा पीछे करो चल लाइट नाम की अपना मेरा रजीत कुमार है किन्ने बजे ਦੀ ਘਟਨਾ ਹੈਗੀ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਥਾਣਾ ਮਕਸੂਦਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 7:45 ਔਰ 50 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕੀ ਗੱਲ ਕੀ ਹੋਈ ਪਹਿਲਾਂ ਛੋਟਾ ਹਲਕਾ ਧਮਾਕਾ ਆਇਆ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋ ਵਾਰੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਧਮਾਕੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਦੀਵਾਲੀ ਇਹ ਕਰਕੇ ਕਿਸੇ ਪਟਾਕੇ ਪਟੂਕੇ ਆਏ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਥਾਣੇ ਵੱਲ ਦੇਖਿਆ ਅੰਦਰ ਧੂਆਂ ਹੀ ਧੂਆਂ ਸੀਗਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ ਅੰਦਰ ਹੀ ਬੰਬ ਫਟ ਗਏ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਨੱਠੇ ਤੇ ਬਾਹਰ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਨੱਠ ਗਏ ਤੇ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਛਾਤੀ ਵੱਜ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੱਚੀ ਕੋਈ ਧਮਾਕਾ ਹੀ ਹੋਇਆ ਹੋਊਗਾ ਤੇ ਬਾਕੀ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਜਾਣ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਧਮਾਕੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਲੱਗਦੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਪਟਾਕੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਅੰਦਰ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਅੰਦਰ ਸੀ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੈਗੇ ਪਰ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਬਚਾਅ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਪਤਾ ਜੀ ਕਈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਏਸੀ ਫਟਿਆ ਹੋਵੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਗਏ ਨਹੀਂ ਅੰਦਰ ਵੀ ਜਰਜਰ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੰਦਰ ਆਪਾਂ ਗਏ ਨਹੀਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰੇ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣ ਬਚਾਅ ਹੈ ਤੇ ਤਾਂ ਦੇਖਣਗੇ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਬੰਬ ਕੋਈ ਫੁੱਟ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇੱਕੋ ਦਮ ਮਤਲਬ ਐਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬੰਬ ਵਰਗੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੀਗੀ ਠੀਕ ਹੈ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਮੇ ਵੀ ਪੋਸੀਬਲ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਸਹੀ ਹੈ ਪਰ ਅੰਦਰ ਦੇ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹੀ ਕਿੰਨੀ ਬਲਾਸਟ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਵਾਰੀ ਆਈ ਸੀਗੀ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਆਈ ਠੀਕ एक मिनट दोनों रोकिए यार भाजी गांधी सर क्या मामला क्या माइक थले करियो जो आपने अब विजिट किया भाजी माइक थले करवा लो ठीक है माइक यहाँ पे पौने 8 और 8 के विचकार 4 हल्के धमाके हुए और जो मौके का मुआयना करके
ये लग रहा है कि किसी तरफ से बाहर से, जो आपने देखा हम मौका मुआयना कर रहे थे, बाहर से कुछ फेंका गया है और उसके निशान हैं। ये एनालिसिस से पता चलेगा कि कौन सा एक्सप्लोसिव यूज़ किया गया है, क्या उसमें और मटेरियल यूज़ किया गया है। मौके को हमने प्रिजर्व कर लिया है और आगे की तफ्तीश जारी है। एट द मोमेंट हम यही बता सकते हैं कि लो इंटेंसिटी 4 छोटे बॉम्ब टाइप के होंगे, लेकिन जब रिकंस्ट्रक्शन होगा, फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स करेंगे, उससे पता चलेगा कि क्या था। जख्मी कोई नहीं हुआ है। एक छोटा सा खरोच टाइप का SHO साहब के आंख के नीचे आया है। ਜ਼ਖਮੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਈਨਰ ਜੀ। माइनर जी सर ये ऐसा लग रहा है कि सर पहली बार देखने में कैसा लग रहा है, ये पेट्रोल बम या कुछ? देखो, जो मौके पे ऑफिसर्स हैं उनसे बात करने से यही लग रहा है कि अंदर कोई नहीं आया था। सो गेट से या परले तरफ से, दोनों से किसी एक तरफ से वो फेंका गया है और उसी वही वारदात का तरीका वही रहा। सर ये आपको क्या शरारत लगती है या कहीं कोई? देखो, ये अभी ये कमेंट करना पॉसिबल नहीं होगा। जब हम केस को वर्कआउट करेंगे फिर ही पता लगेगा। दिस इज फर्स्ट टाइम ना जलंधर इस तरह का कि बाहर से कोई फेंक के चला गया। हाँ जी, पहली बार हुआ है कि जलंधर जी पहली बार फेंक के चला गया। ये इस तरह का किस तरह ये में ऐसे होता है? नहीं, देखिए वहाँ पे ना ग्रेनेड अटैक्स होते हैं। ये किस तरह का? ये ग्रेनेड अटैक नहीं है, ठीक है, और ये कोई बहुत ही लो इंटेंसिटी है, लेकिन इसके बारे में कोई भी फर्म कमेंट तफ्तीश करके, फॉरेंसिक एग्जामिनेशन करके, हमने चंडीगढ़ से टीम बुलाई है। कल सुबह जब फॉरेंसिक टीम आएगी तो मौके का पुलिस स्टेशन क्यों टारगेट किया गया, कुछ इस तरह? यार ये अभी इसके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। इस पुलिस स्टेशन ने अभी हाल में ही कितनी सारी ड्रग्स पकड़ी है, कोई ड्रग्स पेडलर जो कोई ऐसी बात तो नहीं, क्योंकि सबसे ज्यादा हाई इन्होंने पकड़ी है। वो सारी चीज़ों का तफ्तीश किया जाएगा और हर पहलू को देखा जाएगा, हर चीज़ का संज्ञान लिया जाएगा और तफ्तीश आगे बढ़ेगी। चुनावों को लेकर बैठक चल रही थी, कहीं उपते जुड़ा तो नहीं, कहीं मामला? देखिए, ये सारे पॉसिबिलिटीज जो हैं, अभी कुछ भी कहना वो एक प्रिजम्पटिव आंसर होगा। अभी कार्डन कर लिया गया है, जो मौके को कर लिया गया है और शहर की सिक्योरिटी बढ़ा दी है हमने, और इस चीज़ के लिए आज शहर में थे, वो चले गए होंगे अब तो? नहीं, डीजी साहब यही हैं। सर CCTV कैमरे लगे हैं थाने के, उनको? हाँ, अभी देखा जाएगा उसको। मैंने उस पार्ट को अभी एग्जामिन नहीं किया है और अब आप हमें किसी तरह इन्वेस्टिगेशन करने दें। नहीं, हम जा रहे हैं सर इलाज। किस तरह का आतंकवादी या इस तरह का तो नहीं? देखो, कहा भी नहीं जा सकता और रूल भी आउट नहीं करूंगा मैं। ठीक है सर। जिस दिन पकड़ के आपके सामने लाऊंगा उस दिन बताऊंगा कि क्या है, ठीक है? आप हमें गुड विशेस दो कि हम इसको जल्दी ट्रेस करें, आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, ठीक है?